तो जी आज हम अंकित शर्मा जी के गांव में आए हैं। इन्होंने एक हवाई जहाज का आविष्कार करा है, बहुत ही लगन से, मेहनत से और बहुत ही उसमें पैसा लगाया है। इन्होंने गरीबी से उठे ये, इन्होंने अपने माँ बाप का नाम रोशन करा। तो जी अंकित जी बताइए, आपने इस हवाई जहाज के बनाने का कब सोचा? कब लगभग जी 2-3 साल पहले। अच्छा, तो जी वो बन गया पूरा? हाँ जी। तो वो कहाँ खड़ा है? उसके पास हमें लेके चलिए। खड़ा जी, मैं तो गैल रखा हूँ उसे। गैल क्यों जी? वो तो खड़ा होना चाहिए ना, बहुत बड़ी चीज है। ना जी, हम यही कर रहे हैं। दिखाओ तब। योरा जी, ये तो कागज का है जी। कागज का ना जी, मेरे अरमानों का। अच्छा, उड़ता भी है? हाँ जी, उड़ा के दिखो। देखो। ये नहीं उड़ा, ढंग से नहीं उड़ा। साला उड़ नहीं रहा, इसका इंजन खराब हो गया जी।